ریټیک زیبل دا صرف دا شه نه خپل خپل ریټیک دا خپل غواله نه کولی دا چې خپل خپل کې مریو بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم دا ځخ سو ککې اس دا تر ځخ سو ککې مخته ساده ځخ سو ککې جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ ہماری جماعت کا ہمارے دستور کے مطابق دفعہ نمبر ایک میں نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان اور ہماری جماعت نے اس دستور کو الیکشن کمیشن میں جمع کروایا ہے اور ہمارے جماعت کے جانب سے جس لیٹر پیڈ پر الیکشن کمیشن سے خط و کتابت ہوتی رہی ہے اس پیڈ کے ماتھے پر جماعت کا نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان جس فارم رکنیت پر ہماری جماعت کی رکن سازی ہوتی رہی ہے اس فارم پر بھی جماعت کا نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان مگر ہمارے الیکشن کمیشن نے نہ تو دستور کے دفعہ نمبر ایک کو مد نظر رکھا ہے نہ جس لیٹر پیڈ پر جماعت کے جانب سے اس کے ساتھ خط و کتابت ہو رہی ہے اس کے ماتھے پر جماعت کے نام کو دیکھا ہے نہ ہی رکنیت فارم پر جو نام ہے جماعت کا نہ اس کو خاطر میں لائے ہیں بلکہ 2002 میں الیکشن کمیشن نے جماعت کے نام کو کسی کے خواہش پر جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کے نام سے رجسٹر کیا ہے اور پھر آگے جا کر 2008 اور 2013 میں پھر کسی کی خواہش پر ہمارے الیکشن کمیشن نے ان تمام چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے جماعت کا نام جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن رجسٹر کروایا 2013 میں جب مرکزی مجلس عمومی میں ہمارے ایک ساتھی ڈاکٹر عزیز اللہ ساتکزئی نے مولانا کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ان سے پوچھا کہ حضرت ہماری غلط فہمی کا ازالہ کریں سننے میں آتا ہے کہ جماعت آپ کے نام پر رجسٹر ہوا ہے اگر جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کے نام پر ہوگا تو اس کا معنی یہ ہے کہ جماعت مولانا کے نام پر الاٹ کیا گیا ہے جیسے کہ کوئی ملکیت الاٹ ہوتی ہے اور اگر جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن ہے تو اس کا معنی گروپ ہے تو آپ ہمارے ذرا غلط فہمی کا ازالہ کریں تو اس مجلس عمومی میں مولانا صاحب نے فرمایا کہ کوئی فضل الرحمن اور ایف نہیں ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان ایک جماعت ہے لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ 2002 کا رجسٹریشن جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کے نام سے تھا اور 2008 اور 2013 کا رجسٹریشن جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن کے نام سے تھا جس میں پاکستان نہیں تھا اور جب کوئی ایک سال کی مدت سے ساتھیوں نے ان چیزوں کو محسوس کرتے ہوئے اور رکن سازی اور تنظیم سازی میں
دیانت کے فقدان کو انہوں نے محسوس کیا اور جب ان چیزوں کا کھوج لگایا تو بعد میں پھر 2018 میں جب 13 میں یہ بات ہوئی تو 2018 میں جو رجسٹریشن کی وہ جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کر دی. اس میں مولانا کے اپنے دستخط سے خط موجود ہے جس میں انہوں نے خود جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن نام اس خط میں درج بھی کیا ہے اور اپنے آپ کو جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن کا امیر بھی ظاہر کیا ہے. اس میں حیدری صاحب کے دستخط سے بھی خط موجود ہے جس میں وہ لکھتے ہیں جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن گروپ. اس میں مولانا قمر الدین کے دستخط سے بھی خط موجود ہے جس میں وہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہمیں یعنی جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن کو انتخابی نشان قلم الاٹ کیا جائے. تو جب ایک سال سے حاصل بھی جنجو کی ہوئی جی حاصل بھی جنجو کی نشست پہ ابھی ہوا ہے اس میں حاصل. ہاں ابھی جو سینٹ کا الیکشن ہوا اور ہمارے ایک چمن کے ساتھی غوث اللہ کو ٹکٹ دیا تھا جو حاصل بزن جو مرحوم کی جگہ پہ الیکشن لڑ رہا تھا تو اس کو بھی کیا قلم نہیں اس کا وہ بھی فے پہ فے پہ ہے یعنی سرکاری طور پہ جو ٹکٹ دیا گیا تو اس وقت سے پھر جب یہ مسئلہ ذرا زیادہ اٹھا اور یہاں سے بلوچستان کے ساتھیوں نے اٹھایا وہاں کے پی کے میں ہمارے مولانا شجاع الملک صاحب اور مولانا گل نصیب خان صاحب اور صدر وحید صاحب اور اس قسم کے جو سرکردہ اور چیدہ ساتھی تھے انہوں نے اٹھایا تو پھر جا کر کے کامران مرتضیٰ صاحب نے درخواست جمع کی اور اس میں موقف اختیار کیا گیا کہ یہ الیکشن کمیشن نے از خود کیا ہے حالانکہ اس میں کلیریکل غلطی ہے حالانکہ مولانا کے دستخط سے خط موجود ہے مولانا قمر الدین صاحب کے دستخط سے جو نائب امیر ہے اس کے دستخط سے خط موجود ہے جو جنرل سیکرٹری ہے عبدالغفور سعیدری صاحب اس کے دستخط سے خط موجود ہیں اور اس میں گروپ اور اب مولانا شجاع الملک صاحب نے ایک پیٹیشن الیکشن کمیشن کو فائل کروائی ہے کہ یہ کلیریکل غلطی نہیں ہے بلکہ یہ تو باقاعدہ رجسٹریشن ہے اور جب ایک نام سے جماعت دوسرے نام پہ رجسٹر کیا جاتا ہے تو جنرل کونسل کی قرارداد کی پاس کرنا ضروری ہے اور اس کیونکہ یہ دستوری آئینی مسئلہ ہوتا ہے اور ہمارے دستور میں غالباً دفعہ نمبر 5 کا ذیلی شک نمبر 12 ہے یا دفعہ نمبر 12 کا ذیلی شک 5 ہے مجھے یہ یاد نہیں ہے کہ ہمارے دستور میں ترمیم 2/3 اکثریت مرکزی مجلس عمومی سے ہوگی. تو اس وجہ سے جو اعلان حافظ صاحب کے عہدے کے خاتمے اور پھر رکنیت کے خاتمے کیا گیا یا مولانا گل نصیب خان صاحب کا یا شجاع الملک کا یا میرے بارے میں جب ہم فضل الرحمن میں ہے نہیں یعنی گروپ میں ہم نہیں ہیں ہم جمعیت علماء اسلام پاکستان کے ارکان تھے ہیں اور رہیں گے اب تو ہم اس پہ سوچیں گے کہ کیا ہم مولانا صاحب کو نوٹس دیں کہ آپ نے یہ کس دستور کے مطابق یہ رجسٹریشن کروایا ہے اور آپ نے کیوں جماعت سے اپنی علیحدگی کا اعلان کیا. یہ اس پہ ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے لیکن اس پہ غور کریں گے. مزید اگر کوئی پوچھنا ہو ہم نے اپنے ساتھیوں کو ہدایات جاری کیے ہیں کہ ہر ضلع میں اگر میں نے تو یہاں تک کہا ہے کہ اگر ہو سکے کہ تو ہر مسجد میں رجسٹر رکھا جائے اور اس مسجد کے نمازیوں کا
जो जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान के साथ हैं उनकी बाकायदा नाम वल्दियत कौमियत सकूनत उसके जमाती ओहदे पुराने या नए अगर सरकार में कोई ओहदा हो वो उसका शनाख्ती कार्ड और उसका टेलीफोन नंबर और सदर वही साहब ने शायद तजवीज़ पेश की थी कि अगर फोटो स्टेट हो सके और इंशाल्लाह हर ज़िले में हम राबता मरकज़ खोलेंगे। कल तो रोब और शेरानी ज़िले के मुश्तरका तौर पे उन्होंने मरकज़ खोला है और इंशाल्लाह मार्च में शायद लोरालाई में भी हो जाए, मुसाखिल में भी हुआ है और उसकी इफ्तिताह शायद मार्च में हो जाए, इसी तरह लसबेला में होगा इंशाल्लाह, नसीराबाद में होगा और मुख्तलिफ अज़ला में मराकज़ खोले जाएंगे ताकि साथी बाहम मरबूत रहें। और क्योंकि अगर रबत कट जाएगा तो हमें ख़तरा है कि साथी या तो मायूसी के शिकार हो जाएंगे, फ़राइज़ को छोड़ देंगे या जज्बाती बंद करके अपने दायरे से निकल जाएंगे। तो इसलिए साथियों को इन दोनों मुश्किलात से महफूज करने के लिए रब्ता करें। और यही बात जो हमारे केपीके के जिम्मेदार साथी जो इस वक्त आप हजरात के सामने बैठे हुए हैं उनके उनका भी यही मौक़िफ़ है कि हम अपने केपीके में भी इसी तारुफ करा दें। पीर आलम जेब शाह हैं, ये एबटाबाद के हैं, मौलाना शुजाउल मुल्क साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं केपीके के रह चुके हैं, मर्दान के हैं। गुल नसीब खान साहब तो आप सबको पता है, सेनेटर भी रह चुके हैं और अमीर भी हैं। और सदर अब्दुल वहीद साहब जो हैं वो सालार रह चुके हैं शुजाउल मुल्क। हाफिज़ फजल महबूब साहब हैं, ये भी डॉक्टर शहाब साहब सूबाई आमले के में, डॉक्टर शहाब साहब सूबाई आमले के अरकान बहुत सारे खैबर पश्तूनख्वा के हैं। उनका भी मौक़िफ़ ये है कि हम जाएंगे तो यही तरीका अपनाएंगे और इंशाल्लाह तरबियती इज्तिमाआत का सिलसिला हम शुरू करेंगे बलूचिस्तान की सतह पर भी और खैबर पश्तूनख्वा की सतह पर भी, और इंशाल्लाह जमातें तश्कील करेंगे कि अगला के दौरे करें। और हमने उनसे ये भी कहा है कि हमारे पास वो रिकॉर्ड पहुँचाया करें 10 खतों समेत, ताकि हमारे पास यहाँ क्वेटा में रहे और वहाँ खैबर पश्तूनख्वा के साथियों के साथ पेशावर में रहे। असल में चूँकि अभी तक हम मकाम दावत और रबते में हैं, जमात की शक्ल अभी हमने तश्कील नहीं दी है। अब देखते हैं, शुजाउल मुल्क साहब ने जो पिटीशन दायर की है जब उसके नतीजे होंगे तो उसके बाद हम फिर कोई मशवरा करेंगे कि हमने क्या करना। मौलाना साहब, आपको नहीं लगता कि ये कोई तीसरी कुवत शायद आपका इस्तेमाल करके पीडीएम को नुकसान पहुंचा? पीडीएम को नुकसान अपने आप से पहुंचेगा, हमसे नहीं पहुंचेगा इंशाल्लाह। क्योंकि मैं साथियों से कहता हूं, पश्तो में कह देता हूं, शिवरक धार ये वल वर्सो ये वद। जी कौन नहीं, यानी आप ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन दस्तूर को नहीं देखता है, लेटर पेड को नहीं देखता है, रुकन साजी के फार्म को नहीं देता है, टिकट को नहीं, जी टिकट को नहीं देखता है। जिस खत पर मौलाना के अपने 10 खत हैं उसका माते पे और उसके मंदरजात पे नहीं देखता है तो ये इस्टेब्लिशमेंट किसके साथ है? हम अचानक
क्या मौलाना फजल रहमान इस वक्त दीगर जमातों की जानिब से केले यानी उनको इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके नाराजगी यही है या आप लोगों ने अपना रास्ता पहले ही अलग करने का सोच रखा था? आपने मेरे ख्याल में जब धरना था और आज़ादी मार्च के नाम से कराची से रवाना हुए थे तो मैं नसीराबाद में था, आप ही की बिरादरी ने मुझसे पूछा, मैंने कहा जैसे गए हैं उसी तरह आएंगे, उस वक्त क्या था वो आपने नहीं सुना था। और फिर यही जब मैं कराची में था तो हमारे एक साथी हैं हाफिज़ मंसूर साहब जो अभी यहाँ मौजूद हैं हब में, तो उसके घर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मुझसे पूछा गया कि पीडीएम के बारे में आपकी राय क्या है, मैंने कहा एक ही क़ुव्वत है जिसका हाथ हुकूमत पर भी है और अपोजिशन पर भी है, और मैंने ये भी कहा था कि मुझे मुनासिब नहीं लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदरूनी इख्तलाफात में सियासी ज़ोमा कोई किरदार अदा करे। तो आप क्या समझते हैं कि ये पीडीएम पर हाथ किसका था? मौलाना साहब पीडीएम का क्या मुस्तकबिल आपको नज़र आ रहा है? कुछ भी नहीं है। जो हाल है पीपल्स पार्टी जो है अब वो ये कह रही है कि जो है वो तब्दीली लाए असेंबली के अंदर, यानी वजीर आजम को ही हटाया जाए, जबकि इससे पहले वो कह रहे थे पूरे निज़ाम को हम लपेटते हैं और नए इंतखाबात की जानिब जाएं, ये जो तब्दीलियाँ हैं ये क्या जाहिर करते हैं? मेरे ख्याल में ये बात तो आप उनसे पूछें हमसे ना पूछें। मैंने तो ये बात कही है कि पीडीएम जो है ये अपोजिशन और इस्टेब्लिशमेंट दोनों मिलकर चक्की के दो पार्टों का किरदार मुल्क के तोड़ने के लिए अदा करेंगी, मैंने ये कहा था। और मैंने ये भी कहा था कि एक ही क़ुव्वत है जिसका हाथ अपोजिशन पर भी है और उसी क़ुव्वत का हाथ हुकूमत पर भी है, और ये भी मैंने कहा था कि ये इनका हर एक इनकी जो मुखासमत है ये बराए मुफाहमत है, कोई हदफ उनका नहीं है कि कोई कौमी मकासद हैं या कोई, आप बताएं कि वो जो कहते हैं जो मिसाक है उनका कि हम इलेक्शन कमीशन को आज़ाद करेंगे, हम अदलिया को आज़ाद करेंगे, हम प्रेस को आज़ाद करेंगे, ये सारी आज़ादियां उनके इम्कान में हैं, आप इसको सच समझते हैं? यह लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। सोच रही है आपकी जमात जमी इस्लाम पाकिस्तान के नाम से रजिस्टर थी और है, मौलाना साहब को खिलाफ आईन इस्लाम के बारे में नोटिस दे, तो नोटिस देने के लिए जो मरकजी मजलिस अमूमी है उससे कितने अरकान आपसे रबते में और कितना टाइम देंगे उनको नोटिस देने? मैंने कहा कि ये हो सकता है, अभी तो नहीं है, जब वक्त आएगा तो फिर हम आपको बता देंगे कि ये नोटिस है, अब हम जारी करें। मौलाना साहब आपने जी मैं कायम हूँ, मैं कभी बातों से फिर गया हूँ, आपको कोई ऐसी तारीख याद है कि मैंने कोई बात की हो और उससे पीछे हटाऊँ? ये तो मेरी बात कोई आज की नहीं है, ये तो 1989 में जब यासिर अराफात मरहूम पाकिस्तान आ रहे थे और मैं असम्बली में था, और जब चेयर से ऐलान हुआ कि यासिर अराफात आएँगे 24 जून को 2019 में और वो मुश्तरका पार्लियामेंट से खिताब करेंगे, तो उस वक्त भी मैंने उस पर एतराज़ उठाया था और मौलाना अब्दुस्सत्तार नियाज़ी साहब उठे और मेरी मुखालफत की और मुझ पर मैक वो मैक है वो बंद किया, मैंने कहा मैक तो आप बंद करोगे लेकिन मेरे मुँह पे कौन हाथ पकड़ेगा, मैं तो इस हक में हूँ कि बालफोर की जो तजवीज़ थी दो रियासतों की, अब ये कौन सा मंतिक है कि आपको कोई हिस्सा मिले और आप उसको दावे में ढाल दें? तो वो तो बालफोर के तजवीज़ में था कि यरूशलम जो है वो ओपन शहर हो और इसराइल की अक्सरियत मगरबी हिस्से में है वो इसराइली रियासत ऐलान हो और उसको तस्लीम किया जाए, फ़लस्तीन के मशरकी हिस्से में फ़लस्तीनियों की अक्सरियत है उसका ऐलान हो और तस्लीम किया जाए, जब 1948 में उन्होंने ऐलान किया यानी मशरूत होगा ये आप देखें 1948 में उन्होंने ऐलान किया इसराइल ने और यासिर अराफात ने इनकार कर दिया, और खुनरेजी शुरू हुई जब अरब और इसराइल की जंग हुई तो मिस्र के इलाके को भी उसने हथिया लिया, उर्दन को भी उसने कब्ज़े में लिया, फलस्तीन के इलाकों को भी कब्ज़े में लिया और शाम को गोलान की पहाड़ियाँ भी कब्ज़े में ली, फिर हर एक अपने अपने इलाके को छुड़ाने के लिए पापड़ पेलते रहे।
यही तकरीर तो पीडीएम के जलसे में लोग करते हैं। मौलाना साहब, आप माशाल्लाह सारे उलमा बैठे हुए हैं, इस हकूमत ने जो दीनियात की किताबें हैं मुख्तलिफ स्कूलों में उसमें तरामीम की हैं, इस हवाले से आप उलमा क्या कहते हैं कि इस हकूमत को इतना हक है कि वो जिहाद या दूसरे जो दीनी तरामीम है उस वो करे? आप बताएं कि ये जो खुनरेजी है ये अमेरिका की ज़रूरत है या इस्लाम की ज़रूरत है? तो अमेरिका की ज़रूरत के लिए कोई जिहाद होता है कि उसकी ज़रूरत को पूरा किया जाए? मैं तो यही कहता हूँ कि खुनरेजी अमेरिका की अपनी ज़रूरत है, और वो कहता है कि दुनिया पर जंग मुसल्लत रखना मेरे वजूद और बका की ज़रूरत है, और अगर अमेरिका पूरी दुनिया को फतह न करें तो अमेरिकन चलती फुलती लाशें होंगी, और अगर दुनिया में कोई भी ममलकत अपने फैसले खुद अपनी आज़ाद राय से करें वो मेरा दुश्मन है। तो मैं मौलियों से यही कहता हूँ, कौम परस्तों से भी, कि अगर जंग अमेरिका की ज़रूरत है और मौली उसको नौजवानों की गर्दनी जिहाद के नाम से पेश करते हैं और कौम परस्त जो है आज़ादी के नारे से पेश करते हैं, तो कौम परस्त और मौली अमेरिका की खिदमत करते हैं या इस्लाम और कौम की खिदमत के लिए, किसकी खिदमत? शुक्रिया। नहीं, कोई शौक हो तो पूछ लेता है कि बता दें, कुछ बात करते हैं तो।